केन अनलोडर ते सानू अक्सर प्रॉब्लम आउंदी है ML3 के कंटैक्टरां विच कि उसकी जो कोयल के थल्ले पत्ती पैंदी है वो टुट जाती है। तो उस तो बाद विच जिहड़ा कोयल हिलण लग पैंदा और जिहड़ा कोर भी अपसैट हो जाती है और जिहड़ा कंटैक्टर आ कदे 2 फेस कदे 3 फेस कड्ढण लग पैंदा है। तो ये प्रॉब्लम का जो सलूशन है एक स्प्रिंग नाल हो जाता। ये स्प्रिंग जो है न्यूमैटिक टाइमर BCH का ये इस जगह पर होंदा। तो जोड़े भी साढ़े को पुराने खराब होए टाइमर पे आ उन्हां चों असीं स्प्रिंग कढ़ के इन्हां च पा सकते हैं। तो ये एक स्प्रिंग च खास चीज़ आ कि ये थोड़ा खुला हुंदा। तो ये एक पासे की टर्न वो आपां छोटी कर लईदी आ ताकि ये लिंब दे विच पूरा कोर की लिंब च पूरा ये चंगी तरह फिट हो जाए और हिले ना इधर उधर नूं सेंटर बना के रखे। फिर असीं इहदे विच कोयल पा के कंडक्टर नूं फिट कर सकते हैं और ये जो सिस्टम है बड़ा वधिया सक्सैसफुली चल रहा। तो आप इस तरह कंडक्टर नूं दोबारा तो काम विच लिया सकते हैं।